अपनी गाड़ी हो रही उदयपुर के लिए लोड। न्यू दिल्ली इंजीनियरिंग वर्क से कुकस से भी गाड़ी लोड हो रही है उदयपुर के लिए। हम पहुंच चुके थे रात को 12 बजे उदयपुर पहुंच गए थे, और सुबह जब क्रेन बुला के और ये मशीन हमने खाली की, जो कि 3 मंजिल पे इस मशीन को चढ़ाया गया ऊपर। ये उदयपुर का है, जो कि इनका 3 मंजिल का मकान है। ये वॉशिंग मशीन है जो कि कमर्शियल यूज में काम आती है, जो बोलते हैं क्या कहते हैं इनको, लॉन्ड्री वाले यूज में लेते हैं इसको। ये जयपुर कुंडा में एक कंपनी है, न्यू दिल्ली इंजीनियरिंग वर्क्स, इनकी ये मशीन है। इनका हर जगह माल जाता है, जो कि मैं ही लेके जाता हूँ हर जगह, ऑल ओवर इंडिया। जब भी मैं जयपुर जाता हूँ तो इनका ही माल उठा के लाता हूँ। ये मशीन हम अनलोड कर रहे हैं उदयपुर में। 2 मशीन है, एक तो कपड़े धोने में काम आती है, बड़ी वाली है जो, और वो छोटी वाली है जो कपड़े को निचोड़ने में काम आती है, उसको सुखाने के काम आती है। एक और इससे बड़ी होती है, वो ड्रायर होता है सुखाने के लिए, सुखा के बाहर निकालते हैं। उदयपुर में हम अनलोड कर रहे हैं।